नासिक में है, बटरफ्लाई गार्डन में। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत ही काम का पेड़ है, आयुर्वेदिक पेड़। इसके लीव्स देखो नीचे लटक रहे, ये बहुत सारा है यहाँ पे। और ये है एक्चुअली खांसी का दवाई का पेड़, अड़ुलसा। ये खांसी के दवाई के इसमें काम आता है। इसको आप पहचान सकते हो, इसके लीव्स एक्चुअली नीचे की तरफ ऐसे लटके हुए होते हैं।